जब जिंदगी आपको दुख दे रही थी तो आपने क्या किया? मैंने मना कर दिया, नहीं चाहिए। जब आप किसी को तकलीफ में देखते हैं तो क्या करते हैं? जब भी मैं किसी को तकलीफ में देखता हूँ तो उस पर जरूर हंसता हूँ, ताकि वो तकलीफ भूलकर गाली देने में बिजी हो जाए। अच्छा, सिंगल लड़कों के बारे में कुछ कहना चाहेंगे? जाको राखे साइया, फंसा सके ना कोई। आपकी गर्लफ्रेंड के लिए एक प्यारा सा नगमा हो जाए। मैं रंग शरबतों का, तू म्युनिसिपालिटी का पानी, तुझे खुद में घोल लूं मैं और यार बात बन जानी।